अरे बाप रे, ये क्या कर रही है बहन। गाल पे हाथ धर के कितनी मस्त सो रही है कि कोई बता नहीं सकता भाई, ये कोई इंसान नहीं है। बिल्कुल इंसान की कॉपी कर रही है ये बेला। ये देखो कैसे अपने मतलब गाल पे हाथ धर के बेखबर सो रही है। और इसको ये वाली जगह बहुत पसंद है। और इसके लिए ये जगह के लिए ये लड़ाई भी करती है। कोई भी यहाँ बैठता है तो उस पे मतलब ऐसा लगता है कि बस ये जगह से हट जाए। और देखो किस तरीके से सो रही है कि बस पूछो मत। ऐसा लग रहा है पूरे अपने स्तबल के घोड़े वोड़े बेच दिया हो और आराम से सो रही है और सपने में है कोई।